हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम बनाने वाले हैं मैगी भेल और ये बहुत झटपट तैयार हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे लिया है मैगी, जिसे मैंने उबाल लिया है। फिर उसके बाद मैंने तेल गरम किया और उसमें मैगी डाल के अच्छे से फ्राई कर लिया जब तक वो पूरी तरीके से क्रिस्प नहीं हो गया। फिर उसके बाद मैंने इसका चूरा कर दिया और फिर उसके बाद हम इसमें मिलाएंगे कटे हुए प्याज, कटे हुए टमाटर, कटी हुई हरी मिर्च। आपके पास धनिया पत्ता है तो वो भी डालें, मेरे पास नहीं था तो मैंने छोड़ दिया। मैगी मसाला और फिर उसके बाद 1 से 2 चम्मच इमली की चटनी। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। आपके पास हरी चटनी है तो उसका भी इस्तेमाल कीजिए। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए और ये हमारा मैगी भेल रेडी हो गया। हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा।